कॉम्बीफ्लाम टैबलेट्स के बारे में। दोस्तों कॉम्बीफ्लाम टैबलेट्स क्या है इसके बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर ले, लगे हाथ बेल आइकन को दबा दे ताकि आपको नए नए अपडेट्स मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, आप नए हैं तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले, आपको नए नए वीडियो अपडेट्स मिलते रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं कॉम्बीफ्लाम टैबलेट्स के बारे में। दोस्तों इसमें 20 स्ट्रिप में आता है। दोस्तों ये कॉम्बीफ्लाम टैबलेट जो है दोस्तों, इसका प्राइस के बारे में बात करें तो ये 38 रुपया का आता है दोस्तों, 38 रुपीज़ का। दोस्तों इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट 2020 का है और इसका एक्सपायरी डेट जो है दोस्तों इसका 2022 में है। तो दोस्तों इसके लाभ के बारे में बात करते हैं दोस्तों, इसके यूज के बारे में। दोस्तों ये इसके कंपोजिशन के बारे में हम बात कर सकते हैं कि दोस्तों इसका कंपोजिशन क्या है। कंपोजिशन के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें पैरासीटामोल पाया जाता है और दोस्तों इसमें आइबुप्रोफेन पाया जाता है और दोस्तों ये दर्द में जो है दोस्तों बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों ये दांत दर्द, माथा दर्द, देह हाथ दर्द, जोड़ों की दर्द, दोस्तों पेट दर्द छोड़ के जितने भी दर्द होता है उसमें बेहतर काम करता है। दोस्तों किसी किसी को दोस्तों ठंडा की वजह से भी माथा में दर्द करता है तो उस पर्सन को भी आप दे सकते हैं। अगर कहीं चोट लगा है या घाव का दर्द है या दोस्तों किसी चीज़ का चोट लगा हो तो उस दर्द में भी आप दे सकते हैं। माथा दर्द, दांत दर्द, कान दर्द, दोस्तों इन सभी दर्दों में बहुत अच्छा काम करता है। तो दोस्तों इस दवाई को यूज करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। दोस्तों इसका डोज के बारे में बात करें तो सियाना आदमी का 1 टैबलेट सुबह 1 टैबलेट शाम, सुबह शाम खाने से किसी भी दर्द को जल्द से जल्द चुटकी में ख़त्म करने में बहुत सहायक है दोस्तों। तो दोस्तों इस दवाई को यूज करने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें। तो दोस्तों वीडियो का अंत तक बने रहने के लिए थैंक यू। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।